बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद अरशद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल IR कैटल फार्म। तो दोस्तों, शहबाज भाई आप लोगों के लिए बहुत अच्छा पैकेज लेकर आए हैं। प्योर साहिवाल गाय है, बहुत बड़ी बॉडी स्ट्रक्चर की माशाल्लाह से, फुल नाप झालर वाली और थन चड्डे वाली माशाल्लाह से। आप थन चड्डा भी इसका देखें अभी। और नीचे इसके बछड़ी है, दूसरा सूआ है, ताज़ा सूई हुई है, दूसरा सूआ है, नीचे इसके बछड़ी है। प्योर साहिवाल ब्रीड की है ये माशाल्लाह से। शहबाज भाई का स्क्रीन पे दिया गया है नंबर, इस पे व्हाट्सएप मैसेज और कॉल भी कर सकते हैं दुनिया भर से। मिल्क रिकॉर्ड इसका जो बताया गया है 13 लीटर, इसका मिल्क रिकॉर्ड बताया गया है 13 लीटर। स्क्रीन पे दिए गए हुए नंबर पे शहबाज भाई से व्हाट्सएप मैसेज और दुनिया भर से कॉल भी कर सकते हैं। लोकेशन इसके ज़िला भावल नगर, शहर हारूनाबाद है। कार्गो आल पाकिस्तान में अवेलेबल है, कराची से कश्मीर, कश्मीर से कराची तक। जिस जगह आप मंगवाना चाहें आपके दरवाजे तक पहुंचाने की ज़िम्मेदारी लेते हैं शहबाज भाई। एक नंबर का काम है पीओटी पे शहबाज भाई के। देखें, थन चड्डे वाली गाय है माशाल्लाह से, मुठ मुठ भर के थन है, वक्फे वक्फे से, और बहुत ज़बरदस्त ब्रीड की ये प्योर साहिवाल ब्रीड में है। तो आप शहबाज भाई से रब्ता करें, टोकन कराएं, पेमेंट कराएं, माल अपने दरवाजे तक मंगवाएं। रिजनेबल प्राइस में है माशाल्लाह से, अच्छा माल है ये है। रेवड़ का माल निकाल के लेकर आए हैं ये। मंडियों का काम बहुत कम करते हैं शहबाज भाई, रेवड़ का माल लेकर आए हैं ये माशाल्लाह से। आपके सामने गाय देख रहे होंगे, आपको भी अंदाज़ा हो रहा होगा। इसके अलावा शहबाज भाई के पास 24 आवर्स माल खड़ा रहता है। जिस ब्रीड में आपको चाहिए हो शहबाज भाई से आप डील कर सकते हैं। साहिवाल हो या चोलिस्तानी हो, कुर्बानी का जानवर हो या दूध वाला हो या गब्बन हो या खाली हो, जिस किस्म का आपको माल चाहिए इस नंबर पर रब्ता करें शहबाज भाई से। कोई खोट सिक्के वाली बात नहीं है। बिला खौफ बिला डर आप इनको पेमेंट पहुंचा सकते हैं, टोकन पहुंचा सकते हैं, कोई मसले वाली बात नहीं है। शहबाज भाई बहुत पुराने काम करने वाले आदमी हैं, पूरे पाकिस्तान में इनकी गाड़ियां निकलती हैं। बड़े बड़े फार्मों पे भी ये माल देते हैं, माल क्रॉस भी करवाते हैं ये, बड़े बड़े फार्मों पे ये माल देते हैं। तो लिहाजा शहबाज भाई से आप डील करें। पेमेंट की, पैसों की कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आप माल पसंद करें, स्क्रीनशॉट शहबाज भाई को भेजें और डील करें और कार्गो अपने दरवाजे तक मंगवाएं। इसके अलावा जिस किस्म का आपको माल चाहिए हो शहबाज भाई से इस नंबर पर रब्ता करके आप नेक्स्ट टाइम में और दूसरा माल भी ले सकते हैं। दूध वाला लेना हो या कुर्बानी का लेना हो, इनके पास हर किस्म का माल मिलता है, क्योंकि ये मेहनत करते हैं और निकलते हैं गाँव में, डेरों में, उधर से ये जानवर निकाल के लेकर आते हैं। एक नंबर का काम है शहबाज भाई का। आप पेमेंट कराएं, कार्गो करवाएं अपने दरवाजे तक।